चलिए अब जान लेते हैं इसके कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स। तो सबसे पहली चीज़ ऊपर जो ओ माई गॉड, माई टेरिस इज़ वेरी गंदी रे। ये देखो, हे व्हाट्स अप एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल इजाज़ व्लॉग्स। हमारे हाथ आजकल बहुत हिलने लगे हैं, आदत हो गई है वीडियो बना बना के। तो मैंने बिछा दिया वो चटाई, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि मेरे कपड़े गंदे हो। मैंने झाड़ू मार लिया, लेकिन धूल फिर भी बैठी होती है। अब जिन लोगों को नहीं मालूम है कि ये मैं क्या कर रहा हूँ, क्या बातें कर रहा हूँ, तो देखो, आई एम अ व्लॉगर, ठीक है, सही बोला ना। तो मेरा काम क्या है? ट्रैवलिंग करना। मैं अपनी लाइफ में जो भी कुछ करता हूँ वो मैं अपने वीडियो के जरिए आप लोगों को बताता हूँ। बहुत से लोगों को अच्छा लगता है, इसलिए वो लोग मेरे वीडियो को लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, शेयर करते हैं। तो अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो और आप लोग को मेरी लाइफ के बारे में जानना है, ट्रैवलिंग के बारे में जानना है, ट्रैवल कहाँ कहाँ करता हूँ, तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बेल आइकन याद से प्रेस करना, ताकि आप लोग इन्जॉय कर सकें वीडियो देखकर। और आज का मेन टॉपिक शुरू करते हैं। कैमरा एंगल चेंज करना ज़रूरी होता है, इसलिए हम अभी कैमरा एंगल चेंज कर रहे हैं। होपफुली हमारा कैमरा गिरे ना, ठीक है। तो आज का जो टॉपिक है वो है एक अनबॉक्सिंग से रिलेटेड। बहुत से लोग हमें कहते हैं कि भाई अनबॉक्सिंग वीडियो, सॉरी इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाओ, और वो लोग चाहते हैं कि कुछ इन्फॉर्मेशन मिले हमारे ब्लॉग से। तो आज मैं आप लोगों के लिए एक नंबर वाला प्रोडक्ट लेके आया हूँ। वैसे तो हमारी कंपनी की प्रोडक्ट्स है ये सब, मेरे पास और बहुत से प्रोडक्ट्स हैं, लेकिन मैं वीडियो नहीं बनाता वो सब का। मुझे ऐसा लगता है कि शायद लोगों को इतना इंटरेस्ट नहीं आएगा सब चीज़ों से, लेकिन अगर आप लोग बोल रहे हैं इन्फॉर्मेटिव ब्लॉग बनाने, तो हम बनाएंगे। हमारे पास है आज क्रेसेंट का गुड लाइफ वेपोराइज़र। ये बहुत काम में आता है, सर्दी से लेके हर चीज़ ये हटा देती है आपकी, मतलब हर चीज़ मीन्स मैं आप लोगों को अनबॉक्सिंग के टाइम सब बताता हूँ। स्किन के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो वीडियो शुरू करते हैं, और आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करने वाले हैं एज अ ब्लॉग। तो चलिए अब इसकी कर लेते हैं अनबॉक्सिंग। अनबॉक्सिंग करने से पहले हम लोग के बॉक्स के बारे में जानना पड़ेगा, इसकी इन्फॉर्मेशन क्या है, दिखता कैसे है। तो सामने की तरफ आप लोग देख सकते हैं गुड लाइफ वेपोराइज़र लिखा हुआ है। ये मैं आप लोगों को बता दूं कि हम लोग फ्लिपकार्ट और अमेजोन पे ये सब चीज़ें सेल करते हैं। तो अगर आप लोग परचेस करना रहेगा, लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, जिसके बारे में हम लोग लास्ट में बात करेंगे। सामने गुड लाइफ वेपोराइज़र लिखा है। बाजू में जाते हैं भाई, बाजू में क्या है, यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। ये इंस्ट्रक्शन आप लोग स्क्रीनशॉट मार लो, अगर पढ़ना है पढ़ सकते हैं, क्योंकि मैं पूरा पढ़ूंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। और इसके बारे में कुछ नॉलेज दी गई है, ये भी आप लोग पढ़ सकते हैं, वीडियो में आप लोगों को दिख रहा है। चलते हैं कि ये काय के काम में आता है। आप लोग देख सकते हैं फॉर वेलनेस, फॉर ब्यूटी। अब इसमें और भी इन्फॉर्मेशन दी गई है, आप लोग पढ़ सकते हैं इसको भी, लेकिन मैं आप लोग को शॉर्ट में समझाऊँ तो देखो, अगर आप लोग को हेडेक हो रहा है, अगर आप लोग को सर्दी हो गई है, कोल्ड कफ है, तो आप लोग इस चीज़ को यूज़ कर सकते हैं। उससे आप लोगों को काफ़ी आराम मिलेगा, और मैं खुद यूज़ करता हूँ जब भी मुझे ऐसी कुछ प्रॉब्लम्स होती है। साथ ही साथ ये ब्यूटी प्रोडक्ट भी हम लोग इसको बोल सकते हैं, ब्यूटी से रिलेटेड भी काम में आता है। फॉर ब्यूटी में आप लोग पढ़ सकते हैं, देख लो, हेल्प करता है स्किन ग्लो करने के लिए, और भी बहुत सारे आपको ऑप्शंस मिलते हैं। और चलिए आप फटाफट से इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। तो ये रहा हमारा प्रोडक्ट, थोड़ा सिनेमैटिक शॉट में देख लो। ऑलरेडी यार, तो सिनेमैटिक शॉट हो गया है। अब आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि ये प्रोडक्ट दिखता कैसे है। अब इंपॉर्टेंट चीज़ ये आती है कि उसको यूज़ किस तरीके से करते हैं, तो वो जान लेते हैं। तो सबसे पहले आप लोग को इसका ढक्कन खोलना है, ऊपर का ढक्कन खोलने के बाद आप लोग को इसके अंदर डालना है वाटर। वाटर अपने हिसाब से डालो, यहाँ पर आप लोग को ऑप्शन मिल जाएगा, मिनिमम, मीडियम, मैक्सिमम, जितना डालने के आप लोग डाल लो। लेकिन वार्निंग ये है कि सॉल्टी वाटर आप लोग को बिल्कुल यूज़ नहीं करना है। जो नॉर्मल सॉफ्ट वाटर होता है वही आप लोग उसमें ये यूज़ करें। और उसके बाद ढक्कन को जो है बंद कर देना है। उसके बाद जो ये प्लग है वो सॉकेट में लगा दो, और स्विच, और ये स्मार्ट स्विच ऑन कर दो। ऑन होने के बाद 2 से 3 मिनट के अंदर ये गर्म हो जाएगा, और यहाँ से भाप निकलना शुरू हो जाएगी। स्टीम स्टार्ट होने के बाद आप लोग स्टीम ले सकते हैं। जो भी आपका कफ वगैरह है, या हेडेक हो रहा है, या फिर आपको स्किन ग्लो करना है, तो आप लोग फिर इसका यूज़ कर सकते हैं, जो कि आप लोग वीडियो में देखते जा रहे हैं। सिनेमैटिक शॉट्स थोड़ा बहुत देख लो, जो भी मैं डाल रहा हूँ।
अब जान लेते हैं इसके कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स। सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जो नोजल है ये सब वेपोराइजर में ऐसा नहीं होता है, सब ऊपर होते हैं। ऊपर होने की वजह से एक डिसएडवांटेज ये होता है कि मतलब जब धुआं निकलता है, जब स्टीम आता है ना, तो डायरेक्ट ऊपर की तरफ जाता है, फेस पे नहीं आता है। लेकिन इसमें आप लोग को नोजल सामने की तरफ दिया गया है तो डायरेक्ट फेस पे आएगा, जो कि इंपॉर्टेंट चीज़ है ना, मतलब हम लोग को स्टीम की ही ज़रूरत होती है, तो नोजल सामने की तरफ दिया गया है। सेकेंड चीज़ इसमें आप लोगों को मिलता है ओवर हीट प्रोटेक्शन वायर। इससे क्या होता है कि ज़्यादा देर अगर आपका ये स्टीमर चालू हो जाता है तो बाई चांस जले ना, इसकी वजह से आप लोगों को ये वायर मिलता है। थर्ड चीज़ इसका स्मार्ट स्विच, बार बार आप लोगों को प्लग बंद करने की ज़रूरत नहीं है, यहीं से ऐसा, समझ गए। फोर्थ चीज़ आती है इसका हीट प्रोटेक्शन लेयर, बहुत काम की चीज़ है। देखो आप लोग जब इसको स्टीमर को गर्म करोगे ना तो बाहर भी गर्म हो जाएगा और झटका लग सकता है आप लोग को, तो इसमें हीट प्रोटेक्शन लेयर मिलता है, जिससे क्या होगा कि पानी जब आप लोग डाल के इसको गर्म करोगे ना तो बाहर कुछ इफेक्ट नहीं पड़ेगा, सिर्फ अंदर ही गर्म रहेगा ये, तो आप लोग इजीली इसको पकड़ सकते हो। पांचवा फीचर आता है इसका प्राइस, जो कि बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, कब से सोच रहा था बोलने का, अब बता देता हूँ। बॉक्स पे एमआरपी है 297 रुपीज़ की, लेकिन आप लोग को ये अमेजोन पे मिलेगा 234 रुपीज़ में। ये देख सकते हो आप लोग अमेजोन पे 234 रुपीज़ का है। आप लोग को लिंक दे डिस्क्रिप्शन में, जाके वहाँ से परचेस करो। कई अलता बलता गूगल पे सर्च करोगे ना तो क्या होगा, बहुत सारे इसके डुप्लीकेट्स होते हैं, जिसकी वजह से आप लोग को डुप्लीकेट परचेस करोगे। अगर ओरिजिनल प्रोडक्ट चाहिए, लिंक दे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके डाउनलोड करने की आदत हो गई है, परचेस कर लो। तो बस गाइस आज का ब्लॉग यही पर खत्म होता है। अगर आप लोगों को ब्लॉग पसंद आए तो जरूर से लाइक करना, वीडियो को शेयर करो, सब्सक्राइब कर सकते हो चैनल को। और अगर आप लोगों को ये प्रोडक्ट परचेस करना है तो आप लोग परचेस कर सकते हैं, लिंक दिया हो डिस्क्रिप्शन में। आप लोग बोल रहे थे इन्फॉर्मेशन वीडियो लाओ भाई, तो लो लेके आया हूँ। और अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं ऐसी और इन्फॉर्मेशन वीडियो लेकर आते रहो आप लोग के लिए, वैसे और भी प्रोडक्ट्स अवेलेबल है, लेकिन मैं बनाता नहीं हूँ, तो डेफिनेटली हम बनाएंगे यार। आप लोग बस कमेंट करके बताओ, और बस मिलते हैं इसी अच्छी ब्लॉग के साथ। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, बाय।